ऐसे पुरुष से कभी शादी मत करना जिसके अंदर ये दो कमियां हो। पहली कमी, जिसे बात बात में बहुत गुस्सा आता हो, और दूसरी, जो कानों का कच्चा हो। क्योंकि ऐसा पुरुष अपनी पत्नी को कभी समझ ही नहीं पाता और ना ही उसे एक अच्छी जिंदगी दे पाता है। गुस्से वाला पुरुष जो होता है वो अपनी पत्नी को प्रेम नहीं, डर देता है। ऐसे लोगों की पत्नी हमेशा डर के साये में जीती हैं और कभी भी अपने मन की बातें अपने पति से शेयर नहीं कर पाती। और कानों का कच्चा पुरुष कभी भी अपनी पत्नी की बातों पर विश्वास नहीं करता, बल्कि दूसरे लोगों की बातों को ही हमेशा सच मान लेता है।